तो भाई हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत आप सभी एक नई वीडियो के साथ। तो भाई सिटी लाइफ की रिक्शा है। ये रिक्शा के अंदर क्या प्रॉब्लम थी मिस्त्री जी? बैरिंग फूट रही थी। और बैरिंग फूट जाने की वजह से क्या कमी आती है गाड़ी के अंदर? एक मिनट रुक जा, तू मैंने कमी बता। टाइट हो जाता है हैंडल मिस्त्री जी। अगर रिक्शा के बैरिंग टूट जाएंगे तो हैंडल टाइट हो जाएगा। तो भाई ये कट की आवाज आ रही थी और हैंडल के बैरिंग टूट चुके थे। इसके अंदर भैया आपने कोई भी डिस्पोजल बैरिंग नहीं डालना होता। 30-205 इस बैरिंग का नंबर है और आपने इस तरीके से डालना पड़ेगा। मिस्त्री जी इनका साइज अलग हुआ है। चौड़ा साइज किस साइड लगा कर है? नीचे की तरफ लगता है चौड़ा साइज, ऊपर की तरफ लगता है टेपर बैरिंग हो यार। मतलब साइज छोटा बड़ा हुआ कि सेम हुआ है? टेपर बैरिंग हुआ है, सेम हुआ है। ये टेपर बैरिंग है। टेपर बोला है। अच्छा, इस तरीके से डालेगा। टेपर बैरिंग ठीक है, डालो जी। तो भाई आपने पुरानी कोण नहीं रखनी है इसके अंदर। नई ही कोण जो बैरिंग के अंदर जैसे कोण आती है ना, इनके अंदर कोण आती है। नहीं, पहले तो कोण ठोकनी है भाई इस तरीके से। ये काफी मिस्त्री क्या करते हैं, पुरानी कोण रखते हैं निकालने के मारे, पुरानी कोण लगा देते हैं इसी में बैरिंग फिट कर दे, जिसकी वजह से फिर बैरिंग टूटने का खतरा रहता है। तो आपने भाई नई ही कोण जो बैरिंग के साथ आती है वो लगानी है और ओरिजिनल बैरिंग यूज करना। और इस तरीके से आपने बैरिंग में ग्रीस लगाना। भाई देखो, ऐसे ऐसे नहीं लगाना, हाथ के साथ पूरा इसके अंदर गोलियों तक बुझाना भाई आपने। और देखो भाई, काफ़ी मिस्त्री क्या करते हैं, ग्रीस को ऐसे ही लगा देते हैं और इसको डाल देते हैं। और इससे क्या होगा कि प्रॉपर तरीके से ग्रीस नहीं जा पाता बैरिंग के अंदर। और 2 से 3 महीने के अंदर फिर यही इशू स्टार्ट हो जाता है। मिस्त्री जी एक बार आइए आप मेरे पास। खाली ग्रीस भी दे सकते हैं जब आपको जो पुराने बैरिंग होते हैं उनके अंदर ग्रीस भी दिया जा सकता है कि नहीं डालने चाहिए? अगर वो कोण कान सही दागी ना हो, अच्छा, कोण बढ़िया है तो ग्रीस ले वो आप फिट कर सकते हैं। अगर कोण दागी है तो नया ही पीस चेंज करना चाहिए। तो ऊपर वाला बैरिंग डल गया मिस्त्री जी, इसको ठोका भी जाएगा जी? ये फिक्स है जी, ये फिक्स है, इसको ठोकने की जरूरत नहीं है। खाली कौन ठोकती है? ऑटोमेटिक फिक्स है। ठीक है जी। तो ऊपर वाला बैरिंग हमने ठोक दिया भाई और नीचे वाले बैरिंग और लगाएंगे। इसको अंदर गाले चिमटे के अंदर। इसको, ये गिट्टी होती है गर्दन, इसके अंदर गाले चाहे उसको अंदर गाड़ पड़े ऐसे। अच्छा, इस तरीके से है। उसको ग्रीस लगा फिट कर दे, ऊपर चिकन टाइट हो जाएगा। और जो इस गाड़ी के अंदर इशू था कि आवाज़ आ रही थी और हैंडल टाइट हो चुका था, वो खत्म हो जाएगा बिल्कुल मुलायम हो जाएगा। तो भाई जब भी आपकी रिक्शा का हैंडल टाइट हो जाए आपने भाई बैरिंग ही चेंज करने पड़ेंगे। अगर आपकी गोली और कोण दागी ना है तो आप उन बैरिंगों को ग्रीस भी कर सकते हैं। लेकिन बैरिंग बदलो तो आप गले कोण जरूर बदलनी चाहिए। तो भाई मिस्त्री जी ने भी यही कहा और हमने भी ये बताया कि पुरानी कोण ना रखें आप, नई ही कोण डालें। लिया बैठाया। मिस्त्री जी थोड़ी तकलीफ लगा आपका, क्या प्रॉब्लम हो रही है? क्या दिक्कत हो रही है शरीर में? कमर में दिक्कत है जी थोड़ी सी। आज मिस्त्री इंजन उठाते हुए झटका लग चुका है। उम्र का तकाजा भाई, थोड़ा लंबा टाइम हो गया इन्हें काम करते हुए। मिस्त्री जी कितने साल हो गए काम करते करते? 30 साल का एक्सपीरियंस है भाई इनका काम करते का। रिक्शा वगैरह तो अभी आई है। डीजल का ज़्यादा काम, डीजल का पेट्रोल का ज़्यादा काम किया आपने। तो भाई इस तरीके से आपने हैंडल को उठाना है और उठाए रखिए भाई, हिलाइए ना बार बार। ऊपर ही चला भाई, ऊपर ही चला। बस छेड़ा नहीं ना छेड़ा। और इसके ऊपर ये कप लगा दिया भाई जो बैरिंग को दबाए रखेगा और 1 सेकंड लगा देंगे। तो आशा करते हैं दोस्तों वीडियो आपको समझ आई होगी कि अगर आपके हैंडल टाइट हो जाए रिक्शा का तो आपने किस तरीके से उस कमी को ठीक करना है। एक छोटी सी वीडियो के माध्यम से आपको हमने बहुत ही बड़ा फॉल्ट बता दिया और बैरिंग बदलने का तरीका ही बता दिया और डिस्पोजल बैरिंग डालने चाहिए नहीं डालने चाहिए वो भी आपको बता दिए। तो दोस्तों इस चैनल पर आप रेगुलर बने रहे भाई, क्योंकि इस चैनल पर ऑटो लाइन और ई रिक्शा रिपेयरिंग की वीडियो ही हम लेकर आते हैं और बहुत ही जेन्युइन वीडियो हम बनाते हैं, कोई भी फेक वीडियो नहीं बनाते। 89 50 65 37 29 ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है भाई। कुछ भी आपने पार्ट्स चाहिए हो तो आप हमारे नंबर पर मैसेज कर सकते हैं।